अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की वीडियो जो डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद में पटवारी की सीटें आई हैं उसके बारे में है। ये ओवरऑल पूरे पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट में आ चुकी हैं। तो जो हमारी आज की डिस्कशन है वो सिर्फ़ और सिर्फ पंजाब के ज़िला फैसलाबाद की है कि फैसलाबाद की तहसील कौन सी तहसील में कितनी सीटें हैं और उसकी लास्ट डेट क्या है और उस पर अप्लाई करने का तरीक़ाकार क्या है। ये सारी डिटेल में आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं तहसील जड़ावाला की। तो तहसील जड़ावाला के पटवारी की जो टोटल सीटें हैं वो हैं 51 और ये मुस्तकिल तौर पे मीन के इनका कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ये डायरेक्ट रेगुलर होंगे और इसके लिए 18 से 25 साल उम्र की हद है। लेकिन ये 18 से 25 साल प्लस 5 ईयर जनरल रिलैक्सेशन पॉइंट नंबर 9 आपने चेक कर लेना है। उसमें लिखा हुआ है कि जनरल रिलैक्सेशन जो है वो 5 साल की होगी। तो इसके लिए तलीमी काबिलियत क्या होगी, क्वालिफ़िकेशन जो ICS सेकंड डिवीज़न ग्रेड बी। लेकिन यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम है, ICS सेकंड डिवीज़न ग्रेड बी नहीं ग्रेड सी होगा, ठीक है, क्योंकि ग्रेड बी पे फर्स्ट डिवीज़न हो जाती है, इसलिए ये बाद में चेंज कर देंगे। आप लोगों के अगर 45% से मार्क्स ज़्यादा हैं या 45% है तो आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। और इंटरमीडिएट सेकंड डिवीज़न या इंटरमीडिएट में आपकी सेकंड डिवीज़न मतलब FA किया हुआ है या ICS किया हुआ है या FSC की हुई है या ICOM किया हुआ है तो सेकंड डिवीज़न मीन 45% आपके मार्क्स होने चाहिए। इसके बाद आ जाता है जी इसमें 40 टाइपिंग स्पीड मीन के 40 मिनट पर वर्ड जो है ना, वर्ड पर मिनट, 40 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड कंप्यूटर की होनी चाहिए इंग्लिश की, और जो है उर्दू की वो 25 होनी चाहिए। इसमें अगर आप ये दोनों टेस्ट क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद आपसे एक्सेल की शीट पे काम करवाया जाएगा जिसमें आपसे डिफरेंस फार्मूला पुट करवाएंगे या लगवा के देखेंगे, जिसमें हमारे पास एवरेज का फार्मूला आ जाता है या सम का आ जाएगा या सब्ट्रैक्ट का आ जाएगा, कोई भी फार्मूला वो आपसे करवा के चेक कर सकते हैं। और पावर पॉइंट की 2 स्लाइडें देंगे आपको, मीन कोई आपको टॉपिक देंगे उसके ऊपर वो स्लाइड बनाएंगे और स्लाइड को किस तरह से मैनेज करना है, किस तरह से कलर देने हैं, किस तरह से उसकी एमिनेशन करनी है, ट्रांसक्रिप्ट करनी है या उसको क्या मीन के वो कुछ भी उसमें से पूछ सकते हैं। और इसके बाद आ जाता है बढ़ती हुकूमत पंजाब के रिक्रूटमेंट के मुताबिक की जाएगी उम्मीदवार का डोमिसाइल। यहाँ पे सबसे बड़ी बात आ जाती है कि आपका डोमिसाइल फैसलाबाद का होना ज़रूरी है। तो जो भी इस पे अप्लाई करना चाहता है कैंडिडेट वो क्या करे, एक हाथ से लिखी हुई एप्लीकेशन हैंड राइट या कोई भी प्रिंटेड किसी भी कंपोजिंग वाले से आप प्रिंटेड शॉप से ले लें वो, और उसके साथ 3 तस्वीर और बाकी आपके डोमिसाइल तलीमी सनद की कॉपियाँ उसके साथ अटेस्टेड करके लगा दें। लगाने के बाद आपने सेंड कहाँ पे करनी है या एड्रेस कौन सा है, तो वो सबसे फर्स्ट लाइन पे जो लिखा हुआ है अज दफ्तर असिस्टेंट कमीशन तहसील जड़ावाला, और ये बनाम होगी ज़ैनुल आबिदीन मेमन जो कि असिस्टेंट कमिश्नर हैं तहसील जड़ावाला के। तो इसके बाद इसमें आ जाता है कि बराह रास्त मसूल होने वाली दरखास्तें मीन के आपने जो हैंड बाय हाथ जाके या बाय हैंड जाके जमा करवानी है दरखास्तें वो आपकी काबिल कबूल नहीं होंगी। आपने ये पोस्ट ऑफिस के ज़रिए ही दरखास्तें जमा करवानी है। इसमें 5% अकलीती कोटा होगा और इसकी लास्ट डेट 25 है, 25/4/2021 है। तब तक आपकी बजरिया डाक ये दरखास्तें पहुंच जानी चाहिए। तो आप 23 या 22 को कर दें ताकि कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपकी लाजमी 25 तक पहुंच जाए। और शॉर्ट लिस्टेड उम्मीदवारों को टेस्ट के लिए कॉल की जाएगी। कंप्यूटराइज टेस्ट पास करने वाले को बजरिया कॉल लेटर मतलब के इंटरव्यू के लिए जो लोग सेलेक्ट होंगे उनको बजरिया कॉल बता दिया जाएगा। और 15% खवातीन का कोटा होगा इसमें। बाकी इसमें पढ़ने वाली कोई बात, ये देखने वाली कोई बात ज़्यादा नहीं है। इस तरह से सेकंड आ जाती है तहसील समुंदरी। तहसील समुंदरी की जो टोटल असामियाँ हैं 31 है और इसकी भी एज वही है, सेम है। इसमें सिर्फ एक चीज़ चेंज है जो कि डेट है, इसकी जो लास्ट डेट है वो 26/4/2021 है। तो इसकी दरखास्तें जो हैं वो आपने 26/4/2021 तक देनी है। तो इसका भी एड्रेस वही है, सिर्फ इसका जो असिस्टेंट कमिश्नर समुंदरी है वो है फैसल सुल्तान।
इसके बाद आ जाती है तहसील सिटी फैसलाबाद। फैसलाबाद एक सदर फैसलाबाद और दूसरी सिटी फैसलाबाद है। सिटी फैसलाबाद में 10 सीटें हैं और बाकी सारा कुछ सेम है। इसकी जो लास्ट डेट है वो 24/4/2021 है और ये 24/4/2021 तक आपने एप्लीकेशन वहाँ पे जमा करवा देनी है। और इसके बाद जो चीज़ें आ रही हैं वो है असामी 10, इसकी टोटल जो सीटें वो 10 हैं। फिर आप लोगों को बताता चलूँ, यहाँ पे उन्होंने मुश्किल लिखा हुआ है, तो ये डायरेक्ट रेगुलर है, ठीक है, ये डायरेक्ट रेगुलर हैं, इनका कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। जिस दिन आपने जॉब पे चले जाना है उसी दिन से आपकी जॉब स्टार्ट हो जानी है, उसी दिन से ही आपने रेगुलर गवर्नमेंट में एंट्री कर लेनी है, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में। इसके बाद आ जाती है चक जुमरा की, जो फैसलाबाद में ही है और इसकी जो टोटल सीटें हैं वो 13 है और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 25/4/2021। बाकी इस पे भी सेम चीज़ें वही अप्लाई होनी हैं जो सबसे पहले जड़ा वाले की मैंने बताई थी। और बाकी सेम शनाख्ती कार्ड की कॉपीज़, डोमिसाइल, तलीमी सनद, तस्वीरें, सेम वही पहले वाली बातें हैं बाकी। और इसकी सिर्फ यहाँ पे जो दो चीज़ें होती हैं, एक असामी होता है कि असामी कितनी है, उसके बाद आ जाता है कि कौन सी डेट है जिस डेट को अप्लाई करना है, और तीसरे नंबर पे आ जाती है कि किस पते पे ये सेंड या किस एड्रेस पे ये हमने एप्लीकेशन जो होती हैं वो सेंड करनी है, ठीक है। इसमें आप लोगों को मैं यहाँ पे एक और बात बताऊँ कि अगर आप लोगों ने इंग्लिश की स्पीड बनाई हुई है तो आपको उर्दू की स्पीड के लिए भी वर्क करना होगा। ये नहीं है कि आपने इंग्लिश की स्पीड जो है वो टेस्ट क्लियर कर ले और उर्दू का टेस्ट क्लियर नहीं हुआ आपसे तो आपको जॉब मिलेगी, नहीं। आपको यहाँ पे उर्दू का टेस्ट भी क्लियर करना होगा और इंग्लिश का टेस्ट भी क्लियर करना होगा। अगर ये दोनों टेस्ट आप क्लियर नहीं करते तो आप इंटरव्यू के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। इसके बाद आ जाती है तहसील तांदलियांवाला। तहसील तांदलियांवाला की जो असामियाँ हैं वो हैं 41 और उम्र की हद जो है वो 18 से 25 + 5 ईयर 30 ईयर वाले अप्लाई कर सकते हैं इसमें। और इसके लिए भी सेम वही कंडीशन है, ICS हो या आपने FA किया हो या ICOM हो या DCOM, फॉरवर्ड जॉब भी हो आपका। 40 VPN 40 वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। उसके बाद उर्दू का टेस्ट होगा और उसके बाद एक्सेल। फिर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि एक्सेल की शीट पे आपसे वो फार्मूला लगवा के चेक कर सकते हैं, मीन के आपसे एवरेज का फार्मूला कहें कि आप हमें एवरेज का फार्मूला लगा के दे दें या फिर हमें सम का फार्मूला लगा के दे दें, आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो 25/4/2021 है। तो ये पोस्टें जो भी हैं जितनी भी हैं ये किसने करनी है भर्ती, ये करनी है असिस्टेंट कमिश्नर। जो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर होंगे ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट के कुछ होंगे जो इंटरव्यू करेंगे, 2-3 हेड ऑफ डिपार्टमेंट होंगे और साथ उनके असिस्टेंट कमिश्नर होंगे। तो जो जिनको असिस्टेंट कमिश्नर साहब सेलेक्ट करेंगे वही सिलेक्ट होंगे और इंशाल्लाह उम्मीद की जाती है कि ये भी इंशाल्लाह भर्ती बाकी सब भर्ती की तरह मेरिट पे होगी। इसलिए आप दिल लगा के इसके लिए मेहनत करें। मेरी यही दुआ है कि आप लोग भर्ती हो जाएं। अल्लाह ताला आप सब का हामी नासिर हो। तहसील सदर फैसलाबाद की 20 सीटें हैं।